हाय गाइस, सबसे पहले हम चाय में 2 कप पानी डालेंगे और यहाँ पर इसके बाद हम ऐड करेंगे इसमें 2 तेज़पत्ते, अदरक का टुकड़ा, 2 दालचीनी के टुकड़े, 2-3 लौंग, 3-4 काली मिर्च, क्योंकि हम जा रहे हैं 2 से 3 कप चाय बनाने, तो इतना काफ़ी है। तो सारी चीज़ें हमने ऐड कर दी हैं। अदरक को मैंने क्रश करके डाल दिया है और शक्कर की क्वांटिटी इसमें ज़्यादा डाली जाती है और पत्ती जो है आधे चम्मच से भी कम आपको डालनी है, बिल्कुल 1/3 भाग। उसके बाद इसको खौला लेना है अच्छे से, फिर हमें अपनी चाय को निकाल लेना है। गाइस, किसी को भी खांसी, जकड़म, ज़ुकाम और खांसी आ रही हो उसके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है और तीसरी लहर आ गई है उसके लिए तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो ज़रूर ये चाय बनाइए और बहुत ही टेस्टी होती है। गाइस, एक बार बनाकर ज़रूर देखिएगा।